ओहो, तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे पेंडू के पास और एंडू के पास। तो दोस्तों ये हमारा पेंडू है और ये हमारी ट्रॉली है, ये हमारी जेसीबी। वाह कितनी प्यारी जेसीबी है हमारी। और ये हमारा मोटू, वाह मोटू ट्रैक, बाय बाय। तो दोस्तों आज हम इनको ले जाने वाले हैं हमारे न्यू घर में। तो दोस्तों हमने न्यू घर बना लिया है आज इनका। तो दोस्तों चलो सबसे पहले लेके चलते हैं हम हमारे मोटू को। तो दोस्तों हम मोटू को ऐसे नहीं लेके जाएंगे, हम मोटू में हमारी ट्रॉली रखेंगे क्योंकि दोस्तों हमारे ट्रैक्टर के हुक नहीं है इसलिए। तो दोस्तों देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए हमारे ट्रैक्टर के हुक नहीं है, हमारा टूट चुका है, इसलिए हम ट्रॉली को हम हमारे ट्रक में मेलेंगे। चलो दोस्तों, वाह तो दोस्तों हमने मेल दिया है, चलो इसको लेके चलते हैं। तो दोस्तों वाह चलो चलो ओह माय गॉड। चलो इसको सीधा करते हैं क्योंकि हमारी ट्रॉली में बहुत भारी वजन है, इसलिए हमारा ट्रक पलटी खा जाता है। तो दोस्तों हम पहुंचने वाले हैं हमारे न्यू घर में। चलो चलो जल्दी चलते हैं। वाह तो दोस्तों चलो पीप पीप, ओ माय गॉड। तो दोस्तों इसको फिर से खड़ा करते हैं। चलो दोस्तों कभी कभी रूस जाता है ना, तभी हमारा ट्रक पलटी खा जाता है। चलो चलो, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। तो दोस्तों हमारा न्यू घर आ चुका है। वाह तो दोस्तों इसके नीचे से नदी भी जा रही है। चलो दोस्तों हमारे न्यू घर में ट्रॉली को उतारते हैं। टेन टेन पी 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 पी। दोस्तों हमारा न्यू घर, चलो। ओह माय गॉड, वाह तो दोस्तों कितना प्यारा घर है, देखिए। चलो हम अब ले आते हैं हमारे पेंडू एंड जेसीबी को। चलो दोस्तों हम लेके चलते हैं हमारे जेसीबी को, सो प्यारी सी नन्ही सी मुन्नी सी जेसीबी को। पी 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 पी। ओ माय गॉड। तो दोस्तों चलो इसको लेके चलते हैं। तो दोस्तों हमारी जेसीबी को इतने दिन सर्दी लग गई थी, इसलिए हमारी जेसीबी चल नहीं रही है ढंग से। चलो चलो पी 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 पी। तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे न्यू घर में। टेन टेन। तो दोस्तों आप जाते हैं हम। तो गाइस हमारा पेंडू रह गया था यहाँ पे, चलो इसको भी लेके चलते हैं। पी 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 फट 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 पट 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 पट। ओ माय गॉड। तो दोस्तों हमारा पेंडू पलटी खा गया, चलो इसको सीधा करते हैं। ओ माय गॉड। तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे न्यू घर में। वाह तो दोस्तों चलो इसको खड़ा करते हैं। तो दोस्तों देखिए हमारा न्यू घर, नीचे से नदी भी जा रही है। वाह
तो दोस्तों ये हमारा पेंडू, जेसीबी, मोटू, ट्रॉली। बाय बाय, हमारे चैनल को सब्सक्राइब